दोस्तों आज हमारे पास किया सोनेट आई है। इसके अंदर जैसे एसी की डायरेक्शन चेंज करते हैं तो जो इसके एक्चुएटर है, मोटर लगी है, वो नॉइज़ कर रही है, तो वो आज हम चेक करेंगे। ग्रीस लगा के और उसके बाद में जो डायरेक्शन वाले बटन है फ्लैप लगे हैं उसके अंदर डायरेक्शन चेंज करेंगे, डायरेक्शन चेंज करेंगे और कुछ नहीं, तो वो जो फ्लैप है वो घूमेगा और जो अच्छे से अंदर से लुब्रिकेट हो जाएगा। उसके बाद में नॉइज़ बंद हो जाएगी। देखिए दोस्तों, इसके अंदर जो नॉइज़ आ रही थी वो अभी बिल्कुल भी नहीं आ रही।